दोस्तों, टीचर जब क्वेश्चन पेपर में बिजी होता है तो ये लड़का टेप लगाकर टीचर के कुछ पैसे चुरा लेता है। टीचर उसे अपनी सीट पर बैठने का आदेश देता है। इसके बाद में क्वेश्चन पेपर स्टार्ट होता है। थोड़ी देर बाद टीचर से डेस्क पे रखा हुआ एक गिलास टूट जाता है और वो अपने एक स्टूडेंट से अंदर रूम से डस्टबिन लाने के लिए कहता है और डस्टबिन में कुछ पैसे डाल देता है और उसका वो स्टूडेंट भी पैसे चुपचाप अपनी जेब में डाल लेता है। इसके बाद जब वो क्वेश्चन पेपर बांट रहा होता है तो तीसरे वाले स्टूडेंट के बराबर में भी एक नोटों की गड्डी गिरा देता है। तीसरा वाला स्टूडेंट भी पैसे देखकर उन नोटों की गड्डी को अपने जेब में रख लेता है। इस पर टीचर थोड़ा सा मायूस हो जाता है। रिजल्ट वाले दिन टीचर बताता है कि आगे सीट पर बैठे हुए दोनों लड़के फेल हैं और पीछे वाली सीट पर बैठा हुआ लड़का पास। इस पर वो पूछते हैं कि हमारे साथ ऐसा क्यों किया, तो टीचर बताता है कि चीटिंग करने के लिए भी अकल चाहिए। तुमने एक दूसरे का नाम तक कॉपी कर दिया है और दूसरा, तुमने मेरे पैसे जो मैंने तुम्हारे पास रखे थे वो चुराए हैं और जो तीसरा वाला बंदा है उसने वो पैसे मुझे वापस आकर लौटा दिए थे और उसकी मम्मी की तबीयत खराब होने की वजह से टीचर उसे बाकी के पैसे और भी दे देता है।